हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल मिस्टर स्मार्टफोन में। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले Realme 3 की, जो हमारे पास डायनामिक ब्लैक कलर में है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमारा Realme 3 का बॉक्स। चलिए इसको फटाफट से ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही आपको ऊपर की ओर एक बॉक्स छोटा सा मिलेगा, जिसके अंदर आपको एक केस और एक यूज़र मैनुअल गाइड्स मिलेगी। केस काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है और ये है यूज़र मैनुअल गाइड्स। इनको चलिए साइड में रख देते हैं। और इस बॉक्स में एक सिम इजेक्टर पिन भी मिलती है। और यहाँ पे ये है हमारा डिवाइस, और इस डिवाइस को भी साइड में रखते हैं और देखते हैं इसके साथ क्या क्या मिलता है। इसमें आपको एक चार्जर मिलता है जो 5 वोल्ट 2 एम्पियर पे है का है, और आपको एक माइक्रो यूएसबी केबल भी मिलती है। चलिए इसको भी साइड में रख देते हैं और देखते हैं अपने डिवाइस को। ये हमारा डिवाइस। चलिए इसके रैपर को हटा देते हैं। तो यहाँ पे रैपर को हम हटा रहे हैं और ये हट गया। और इसको मैंने डायनामिक ब्लैक में मंगाया, जो दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। चलिए इस रैपर को भी हटा देते हैं। और दिखने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन ये ग्लास फिनिशिंग नहीं है। तो चलिए फ़ोन को बूट कर लेते हैं। जब तक ये बूट हो रहा है तब तक आपको बता दें, इसमें 6.2 इंच की डिस्प्ले, वाटर ड्रॉप नॉच जिसमें 13 MP का कैमरा है। राइट साइड में आपको पावर बटन, टॉप साइड में कुछ नहीं मिलता है, और लेफ़्ट साइड में आपको एक सिम ट्रे और वॉल्यूम अप एंड डाउन बटन। बॉटम साइड में आपको एक स्पीकर ग्रिल, माइक्रो यूएसबी चार्जिंग पिन और एक नॉइस कैंसलेशन माइक और एक माइक्रोफोन। साथ में आपको 3.5 mm का ऑडियो जैक भी दिया गया है। बैक साइड की बात करें तो आपको एक फिंगरप्रिंट सेंसर और 13 MP का कैमरा, 2 MP का डेप्थ सेंसर और एक LED फ्लैश भी दी गई है। नीचे की तरह आपको Realme की ब्रांडिंग भी दी गई है। चलिए इसको फ़ोन को सेटअप कर लेते हैं। तो इसको फटाफट से हम सेटअप कर रहे हैं। तो यहाँ पे चलिए हम फेस भी लगा लेते हैं। फेस भी लग चुका है। यहाँ पर हमारा फ़ोन पूरा सेटअप हो चुका है। तो चलिए इसके हम नोटिफिकेशन बार को ओपन कर लेते हैं। नोटिफिकेशन बार में काफ़ी अच्छे आइकन दिख रहे हैं। तो चलिए इसके हम सेटिंग में चलते हैं। सेटिंग में अबाउट फ़ोन में चलते हैं। देखते हैं इसमें कौन कौन सा वर्जन मिलता है। हमें इसमें कलर OS 6.0 और एंड्रॉयड पाई का लेटेस्ट वर्जन मिलता है। तो यहाँ पे ये हमारा पाई मिलता है, और ये 3GB 32GB वेरिएंट है। चलिए इसका कैमरा भी ओपन करके देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने कैमरा ओपन कर लिया है। चलिए इसी Realme 3 बॉक्स की एक पिक ले लेते हैं। तो यहाँ पर हम इसमें 2x जूम भी दिया गया है। तो यहाँ पे मैंने एक पिक खींच ली है, और डिटेलिंग काफ़ी अच्छी है। कैमरा अच्छा है, और इसके कैमरे के बारे में आपको बात को बताएंगे। चलिए फिंगरप्रिंट चेक कर लेते हैं, और फिंगरप्रिंट बहुत ही लाजवाब है। देखिए इंस्टेंट अनलॉक हो जाता है। यहाँ पे फेस अनलॉक भी टेस्ट कर लेते हैं। ये हमने पावर बटन दबाया और तुरंत अनलॉक हो गया। आपको लॉक स्क्रीन भी नहीं दिखाई देती है। फेस अनलॉक काफ़ी अच्छा दिया गया। यहाँ पर हम सिम ट्रे को भी देख लेते हैं, आपको कैसे मिलती है सिम ट्रे। यहाँ पर आपको डेडिकेटेड मिलती है।